हाय, आज मैं बनाने वाली हूँ काढ़ा। अभी कोविड की वजह से जब भी थोड़ा बहुत खांसी जुकाम हो जा रहा तो ऐसा लग रहा कहीं कोविड तो नहीं हुआ है। चलिए, तो आज मैं ऐसी काढ़ा की रेसिपी बताने वाली हूँ जिससे पीकर आपको बिल्कुल खांसी जुकाम नहीं होगी, और अगर हुई भी है तो ठीक हो जाएगी। ये काढ़ा बच्चे से लेकर बूढ़े तक सब पी सकते हैं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में 2 बड़े गिलास पानी डालेंगे और इसे गर्म होने के लिए रख देंगे। मैंने इतना बड़ा गिलास यूज़ करा है। चलिए, पानी गर्म हो रहा है। कुछ खड़े मसाले लेंगे। 1 चम्मच के करीब लौंग, 4 हरी इलायची, 1 चम्मच के करीब काली मिर्च, 2 बड़े दालचीनी का टुकड़ा, 1 इंच सौंठ, 2 से 3 बड़ी इलायची, 7 से 8 व्हाइट पेपर। अब इन सबको क्या करेंगे, थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। बारीक नहीं करना है हमें, बस थोड़ा सा दरदरा क्रश कर लेंगे। करना बहुत ज़रूरी है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छे से आएगी। ये देखिए, मैंने दरदरा क्रश कर लिया है। अब इसे क्या करेंगे, पानी जो गर्म हो रही है इसमें डाल देंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर अभी पकने देंगे। चलिए, तब तक कुछ और क्रश कर लेते हैं। यहाँ लेंगे अदरक, 1 इंच ही लेंगे क्योंकि हमने सौंठ डाला है, वो भी अदरक ही होता है, सूखा हुआ। फिर इसमें डालेंगे 2 इंच के करीब हल्दी। ये ताज़ी हल्दी है, इससे बहुत आराम मिलता है खांसी सर्दी में। अब इसे क्रश कर लेंगे। ये देखिए, इसे भी मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है। अब इसे भी पानी में डाल देंगे। अब इसे उबलने देंगे। साथ ही साथ इसमें डालेंगे 8 से 10 तुलसी के पत्ते। अब इसे उबलने देंगे 5 से 7 मिनट तक, जब तक कि आधा ना हो जाए। ये देखिए, आधा हो गया। अब इसमें डालेंगे 1/2 कप के करीब गुड़। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे तब तक पकाना है जब तक 1/4 ना हो जाए। मैंने इसमें 2 गिलास पानी डाला था। इसे तब तक पकाना है जब तक कि पानी घटकर 1 कप ना हो जाए। ये देखिए, ये हो गया है। चलिए, अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसको छान लेते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ इसे पीना कैसे है। काढ़ा का रेसिपी तो है बहुत ईजी, है ना। ये काढ़ा पीने से अगर आपको हल्की फुल्की या ज़्यादा भी खांसी जुकाम हुई है तो पक्का वो चली जाएगी। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए, ये मैंने छान लिया है। ये तो बन गई काढ़ा। अब चलिए बताते हैं इसे पीना कैसे है। क्या करेंगे, एक बर्तन में 2 से 3 चम्मच के करीब काढ़ा को ले लेंगे। याद रहे, काढ़ा गर्म रहना बहुत ज़रूरी है। फिर इसमें डालेंगे आधा छोटे चम्मच के करीब देसी घी। ये मैंने घर में बनाया है, अगर नहीं है तो मार्केट वाली भी चलेगी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, वो इजीली मिक्स हो जाएगी क्योंकि गर्म है। बस इसे रात में सोने से पहले पीना है, इसे ज़्यादा नहीं पीना है। चलिए, फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।